नमस्कार। नमस्कार। हाँ जी, क्या नाम है आपका? मेरा नाम दीप ठक्कर है। मैं रापल कच्छ गुजरात से हूँ। ओके, क्या करते हैं आप? मैं बीकॉम थर्ड ईयर में पढ़ाई करता हूँ कॉलेज में। ओके, तो हेल्थ वाइज क्या चैलेंज था आपको? मुझे सर्दी और खांसी की बहुत दिक्कत थी, जुकाम और खांसी की। ओके, तो ये बार बार हो जाती थी क्या? हाँ, एलर्जी टाइप का था एकदम बार बार हो जाती। ओके, डॉक्टर को दिखाया था? हाँ, डॉक्टर को बहुत बार दिखाया। ओके, तो उससे क्या फर्क पड़ता था? उससे कुछ इतना फर्क नहीं पड़ता था, वो बार बार हो जाता था वापस। ओके, तो आपको किस चीज से फर्क पड़ा? मुझे वेस्टीज की आयुष अंते की प्रोडक्ट है रेस्पोकेयर कैप्सूल से, उससे फर्क पड़ा है। राइट, वो आपको किसने सजेस्ट की थी? वो मुझे मेरे अपलाइन मेरे पापा मेहुल एम ठक्कर ने सजेस्ट की थी। ओके, तो अब क्या आप बताना चाहोगे आप इस प्रोडक्ट के बारे में लोगों को? मैं बताना चाहूंगा कि मैंने लगभग इसकी एक बोतल ही मैंने यूज की थी स्टार्टिंग में, और मुझे बहुत फर्क पड़ा था इससे। अब मैं इसको 6 महीने से रेगुलर ले रहा हूँ, और ओके। लगभग 8-9 महीनों से मुझे कोई दिक्कत ही नहीं हो रही है। एकदम मैं ठीक हो गया हूँ, मुझे बहुत एलर्जी चली गई है। बहुत बढ़िया। यानी पहले जो आपको दिक्कत होती थी बार बार, वो अब नहीं हो रही है। नहीं, वो नहीं हो रही है, एकदम ठीक हो गया है। थैंक यू सो मच। थैंक यू।